का ब्लोअर डैमेज था, ये ब्लोअर के टुकड़े टूट टूट के लग रहे थे, तो उसमें चल रहा था। ये अभी चल रहा है रनिंग कंडीशन में, और आप देख सकते हैं कोई साउंड नहीं है, कुछ भी नहीं है, सब कुछ बढ़िया वर्क कर रहा है। तो भाई साहब ये है चिमनी, इसमें क्या प्रॉब्लम है ये आप देख पा रहे हैं, लाइट वगैरह तो जल रही है। स्लो पे हम इसको चलाएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, जब इसको हम हाई पे करते हैं तो इसका फ़ैन ब्लोअर जो है देखिए कितना ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो इतना ज़्यादा साउंड कर रहा है, या तो इसका फ़ैन का ब्लोअर जो है वो उसका स्क्रू खुल गया, या फिर इसका फ़ैन ब्लोअर ही टूट गया होगा। तो जिस कारण से ये आप देख पा रहे हैं कितना ज़्यादा ऑयल वगैरह है इसमें, तो हो सकता है अब भारी होने के कारण से उसका ब्लोअर टूट गया होगा या खुल गया होगा। तो हम अभी इसको ओपन करके चेक करते हैं और दिखाते हैं आपको। तो भाई साहब हमने इसको भी खोल लिया है और ओपन करके क्या देखते हैं, आप देख पा रहे होंगे इसका ब्लोअर ही टूट गया है, जिस कारण से ये साउंड कर रहा था। हम इसके ब्लोअर को चेंज कर देंगे और हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अच्छा। ये देखिए आपको दिखता होगा ब्लोअर। दिख रहा है। तो ये हम अपना न्यू ब्लोअर लेकर आए हैं साथ में, और ये रहा ओल्ड ब्लोअर जो कि आप देख पा रहे हैं बिल्कुल बहुत ज़्यादा ऑयल वगैरह आने की वजह से ये डैमेज हो गया है, टूट गया है बिल्कुल, जिस वजह से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो हम इसको न्यू लगा देंगे और हमारा चिमनी का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अच्छा। तो ब्लॉग अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो अभी हमारा फिल्टर वगैरह सब लग के तैयार हो चुके हैं, अभी हम इसकी करते हैं टेस्टिंग। ये देखिए चल रहा है, जैसा कि आपको पता है ये सिर्फ इसका यहाँ पे हमारा चिमनी का काम खत्म होता है, और ये हाई स्पीड पे चल रहा है। ये बंद हो गया, ये स्लो, ये लो, ये बल्ब का है,